दोस्तों, आपका कांगड़ा भूमि यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम आपके लिए बहुत ही अच्छी जानकारी लेके आए हैं, औषधीय जानकारी। जो आप ये पौधा देख रहे हैं, ये जो है बनक्से का पौधा है। वास्तव में हिमाचल प्रदेश में ये जंगलों में बहुत मात्रा में पाया जाता है और ये इसके जो फूल हैं ये बहुत ही कीमती होते हैं। ये कई बीमारियों के इलाज में इसका प्रयोग होता है। तो दोस्तों, अभी जो आप देख रहे हैं ये जंगल में नहीं है, ये पौधा ये आंगन में है, घर में है। यानी जो पहले कभी पौधे सिर्फ जंगलों में ही मिलती थी जड़ी बूटियाँ, अब धीरे धीरे जो है ये लोगों ने इनको अपने घरों में भी लगाना शुरू कर दिया है। आप देखें, ये एक पौधा है इसी का, बनक्से का, और इसमें काफ़ी फूल आए हुए हैं। इन्हीं फूलों को चुन के रखा जाता है और इसका उपयोग जो है सर्दी, खांसी और जुखाम वगैरह जो है इसमें किया जाता है। बहुत ही लाभदायक होता है। इसका उपयोग के लिए जैसे जो चाय बनाते हैं उसी समय इसके जो फूल हैं या थोड़े बहुत पत्ते जो हैं साथ में, उसको चाय में डालते हैं और सर्दी खांसी में इसका बहुत ही फ़ायदा होता है, ज़बरदस्त फ़ायदा इसका होता है। आयुर्वेद में बनक्सा जो है काफ़ी जगह यूज़ होता है। उसमें सबसे ज़्यादा खांसी के लिए और सर्दी के लिए, यानी और साथ में दमा रोग के लिए, जिसको श्वास का रोग है, वो लोग भी इसको जब खांसी उनको काफ़ी हो जाती है, छाती उनकी भारी हो जाती है, तब वो उसका यूज़ करते हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो मेरा पसंद आया